बरसों से बंद पड़ी उस हवेली का एक कमरा कभी नहीं खुला था। लोग कहते थे जो गया वापस नहीं आया। एक रात हिम्मत करके दरवाज़ा खोला गया। दरवाज़ा खुलते ही ठंडी हवा का झोंका आया और सामने का नज़ारा देखकर सांस रुक गई। अंदर हजारों कंकाल सीधे खड़े थे। सबकी खाली आंखें दरवाजे की तरफ टिकी थीं। ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी का इंतजार कर रहे हों। तभी एक कंकाल धीरे धीरे आगे बढ़ा और उसके जबड़े से आवाज आई, अब इंतजार खत्म हुआ। अगली सुबह हवेली फिर बंद थी और उस कमरे